वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। दूरों नेड़ियों चल के सतगुरां दी पावन गोद विच अदर सहित जुड़ बैठी गुरु प्यारी साध संगत जीओ, सतगुरां की बख्शिश हुई आपां नूं एकत्र होण दा सुभाग प्राप्त होया। इन्हां घड़ियां नूं सफलियां बनाइए। गुर इतिहास जी दे पावन प्रसंगां दे विचों आप जी ने सरवण कीता सी, सतगुरां दा भेजिया होया सिख जो गरीब सिख दे घर आया है, शर्त वजों 150 रुपया लेके फिर भोजन छकना है। गुरु के सिख ने शाहूकार को जाके अपनी धी को 500 की बजाए 250 विच वेचिया। 200 रुपया गुरु के सिख नू सतगुरां दी भेटा भेजी, भावे कि सच्चे पातशाह ने 150 मंगे। भोजन छकाउण तो बाद 50 रुपये उन्हां समयां दे सिख नू भेट कर दिते। ये सब कुछ वेख उह सिख बड़ा आश्चर्य है, हैरान है, कुछ समझ नहीं आउंदा। अपने राहे चल पिया, राह चलदियां चलदियां थकावट होई, एक रुख थले विश्राम करन वास्ते रुकिया। बिलकुल सामने एक महात्मा बैठे ने, चौंकड़ा लाया होया है, दीन दुनिया की परवाही कोई। थोड़ी देर बाद एक राजा आया, महापुरखां नूं दशाला भेट कीता कीमती, मिठे पकवान भेटा वजो रखे, नम शिकार कीती ते चलिया गया। साधुआं ने एक बार भी नहीं वेखिया भी उपर ओढ़िया वस्त्र किन्ना कीमती है। कुछ घड़िया बाद एक मुसाफिर आया, उन्हें वेखिया भी साधुआं ते कीमती पोशाक, ये साधुआं दी अपनी नहीं लगती। कीमती दुशाला गोई उत्तों तारी, कट्ठी कर झोले च पा ले। सामने पाए पकवान शकले, महापुरखा ने उस मनुख नूं कुछ नहीं आखिया भी ये कीमती दुशाला मैनू भेटा होया, ये मेरा है। वेख बड़ा हैरान होया, दित्तियां होईयां वस्तुआं दा लालच नहीं ते कोई लै गया गम नहीं। राजा दुशाला भेटा कर गया, मत्था टेक कीमती पदार्थ रख गया, कोई शाबाश नहीं, कोई वडियाई नहीं कीती, सिफत ना कीती। एक अजनबी आया, उन्हें दुशाला ला लिया, भोजन छक लिया, उन्हें बुरा नहीं आखे। बड़ा हैरान सी, रब्बा ये की कुछ विखा रहे। आप जी ने बड़े प्रेम सहित इन्हां प्रकरणा का आनंद माणिया, आओ एकाग्रता बनाइए, प्यार दी पाओ, सांझ गज वज के आखो जी सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी, सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी। दोहरा संत न बोल्यो कुछ तबे, जाने उभय सम्मान। सतगुरां दा ए सिख इस वर्तारे नूं बड़ी गौर नाल वेख रहा है।
ਵੀ ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਨਾ ਤੇ ਰਾਜੇ ਦੀ ਸਿਫਤ ਕੀਤੀ, ਵਡਿਆਈ ਕੀਤੀ, ਵਾਹ ਰਾਜੇ ਆ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ ਤੂੰ ਆਹ ਭੇਟਾ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਚੰਗਾ ਬੋਲ ਉਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਿਹਨੇ ਗਲ ਚੋਂ ਦੁਸ਼ਾਲਾ ਵੀ ਲਾਹ ਲਿਆ ਤੇ ਕੀਮਤੀ ਪਦਾਰਥ ਵੀ ਛੱਕ ਲਏ। ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਸਾਧੂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਤ ਦੀ ਬਿਰਤੀ ਸੀ ਉਹ ਇੱਕ ਸਮਾਨ ਸੀ, ਸਮਾਨੰਤਰ ਰਾਜਾ ਤੇ ਭਿਖਾਰੀ ਇੱਕ ਬਰਾਬਰ ਹਨ। ਦੀਨ ਭਲਾ ਨਹਿ ਪਾਖਿਓ, ਲੀਨ ਬੁਰਾ ਨ ਬਖਾਨ। ਪਰ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੀ ਰਸਨਾ ਤੇ ਨਾ ਚੰਗਾ ਸੀ ਤੇ ਨਾ ਬੁਰਾ ਸੀ, ਇਹ ਦੋਨੇ ਸ਼ਬਦ ਰੱਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਨਾ ਚੰਗਾ ਤੇ ਨਾ ਬੁਰਾ। ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਚੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਨੇ ਚੰਗਾ ਕਰਤਾ, ਆਹ ਬੁਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕਰਤਾ। ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਸਭ ਕੁਝ ਭਲਾ ਹੈ, ਨਾ ਕੁਝ ਚੰਗਾ ਹੈ ਨਾ ਕੁਝ ਮਾੜਾ ਹੈ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਘਾੜਤ ਹੈ, ਚੰਗਾ ਤੇ ਬੁਰਾ। ਉਸ ਸਾਧੂ ਨੇ ਨਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਭਲਾ ਕਿਹਾ ਤੇ ਨਾ ਕਿਹਾ ਬੁਰਾ, ਸਮ ਅਵਸਥਾ ਸੀ। ਕੋਈ ਸੋਨਾ ਰੱਖ ਜੇ ਉਹਦੀ ਚਾਪਲੂਸੀ, ਕੋਈ ਮਿੱਟੀ ਸੁੱਟ ਦੇ ਉਹਦੀ ਬਦਨਾਮੀ। ਇਹ ਗੁਣ ਵੇਖ ਸਿੱਖ ਹੈਰਾਨ ਸੀ ਵੀ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਨਿਮਰਤਾ ਇੱਕ ਸਾਧੂ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਰੰਚਕ ਮਾਤਰ ਵੀ ਕੋਈ ਲਾਲਚ ਨਹੀਂ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਹੋਵਾਂ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੋਵੇ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਮਾਇਆ ਦਾ ਹੀ ਲਾਲਚ। ਹਰ ਵੇਲੇ ਬੰਦਾ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵੇਖਦਾ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੋਊ ਤੇ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਊ, ਉਹ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਪਾਪ ਹੈ। ਧਰਮ ਦੀ ਬਿਰਤੀ ਵਿੱਚ ਕੇਵਲ ਪੁੰਨ ਕਰਮ ਹਨ, ਉੱਥੇ ਬੁਰਾਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸਾਧੂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਇਹ ਤਿਆਗ ਸੀ ਸੱਚਮੁੱਚ ਵੱਡਾ ਸੀ। ਜੋ ਪਈ ਆਇਓ ਹਰਖ ਨ ਮਨ ਮੈਂ ਕੀਨੋ, ਗਯੋ ਜਬੈ ਔਰ ਸ਼ੌਕ ਨ ਕੀਨੋ। ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਨੂੰ ਧੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਆਖਦੀ, ਆਏ ਹਰਖ ਨ ਗਏ ਸੋਗ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਆਇਆ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ, ਗਿਆ ਤੋਂ ਗਮ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਸਿਫਤਾਂ ਦੇ ਪੁਲ ਬੰਨਦੇ ਤੇ ਉਹ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਆਖਦੇ ਉਹ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਹਾਂ। ਨਾ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਸਮ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਦਮ ਹੈ, ਸ਼ਰਧਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਪਰ ਇੱਕ ਸੰਤ ਦਾ ਜੀਵਨ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸੰਤ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਇੱਕ ਸਾਧੂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮਿੱਤਰ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਵੈਰੀ ਹੈ ਨਾ ਕੋ ਵੈਰੀ ਨਹੀਂ ਬੇਗਾਨਾ, ਸਗਲ ਸੰਗ ਹਮਕੋ ਬਣੇ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸਮਾਨਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਨਾਲ ਵੈਰ ਨਹੀਂ ਕਮਾਉਂਦੇ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਔਗਣਾਂ ਤੇ ਗੁਣਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਇੱਕ ਸਮਾਨ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਰੱਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆਂ ਇੱਕ ਸਮਾਨ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਨਾ ਕੋਈ ਪਾਪੀ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਪੁੰਨੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਨੂੰ ਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਨਿੱਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖੜ ਨਾ ਹੇ ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ। ਉਹਨੇ ਕਸਵੱਟੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਜੋ ਕਰੇਗਾ ਲਿਖਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾ, ਆਪੇ ਖਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਬੀਜੇਗਾ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਹੀ ਖਾਣਾ ਪੈਣਾ, ਉਹ ਹੀ ਵੱਢਣਾ ਪੈਣਾ। ਰੱਬ ਤੇਰਾ ਭਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਰੱਬ ਤੇਰਾ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਗੁਣ ਤੇ ਔਗਣ ਸਾਹਮਣੇ ਵਿਖਾਤੇ, ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਕੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਬਚਨ ਸਿੱਖ ਨੇ ਯਾਦ ਕੀਤੇ ਵੀ ਸੱਚਮੁੱਚ ਸਾਧੂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਐਸਾ, ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਵੇਖਾਂ ਤੇ ਸਹੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ, ਉਸ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਕੌਣ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਕਿੱਡੀ ਆਨੰਦ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਝਾਕਣ ਦੀ ਹਾਲਤ ਪੈ ਜੇ ਜੀ, ਆਦਤ ਪੈ ਜੇ, ਉਹਦਾ ਤੇ ਹਾਲ ਮਾੜਾ ਨਾ, ਉਹ ਤੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠਾ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦਾ, ਵੇਖੀ ਗਲੀ ਚ ਕੌਣ ਆਇਆ, ਕਿਹਦੇ ਘਰੇ ਆਇਆ, ਵੀ ਤੂੰ ਡੋਕੇ ਲੈਣੇ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੈਣਾ, ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਰਾਮ ਘਰ ਰਜਾਈ ਚ ਬਹਿ ਕੇ। ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਵਕਤ ਸਤਾਇਆ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਿਹਦੇ ਘਰ ਕੌਣ ਆਇਆ, ਕੀ ਕਰਨ ਆਇਆ, ਕਿਉਂ ਆਇਆ। ਬਿਪਤਾ ਇਹ ਕਿਹਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਮਹਾਂ ਦੁਖੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਜਦ ਇਸ ਸਿੱਖ ਨੇ ਵੇਖਿਆ, ਉਹਨੇ ਮਨ ਹੀ ਮਨ ਸੋਚਿਆ, ਮਨਾ ਐਸਾ ਵੀ ਕੋਈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ, ਐਡਾ ਕੀਮਤੀ ਦੁਸ਼ਾਲਾ ਜਿਹਨੇ ਸੰਭਾਲੇ ਹੀ ਨਾ, ਜੇ ਕੋਈ ਲੈ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ।
सिख बैठो सब देख तमाशा ओने उठ चले हित प्रभ पासा। बस के तमाशा वेख चूज वेख सिख मथा टेक महापुरखा नु अगे चल पिया पर मन विच ख्याल चलते गए क्योंकि जो वर्तारा बंदा देखता है जो एदियां नजरां दे सामने हुंदा है भुलिया नहीं जाता वो चंगा हो गए भावे बुरा हो गए कैसी भी घटना किसी की जिंदगी की हो भुली जाती जो ये वर्तारा वेख्या ये चूज वेख्या सिख नूं याद है चेते है सोचता जाता है ऐसे भी संत होंगे असल में संत की है इन्हां नूं जाता है साधु आखे इन्हां नूं जाता है जिन्हां नूं माया का मोह नहीं होंदा पंथ चलत पासंदिया काला निकट ना ग्राम उजाड़ बिसाला। चलदिया चलदिया शाम का वेला हो गया जी संध्या का सिख ने सोचा नेड़े तेड़े पिंड नहीं कोई उजाड़ बिया बान है मना मेरे इत्थे ही रात कट ली। कहिंदे एक मनुख वेखिया वह भी मुसाफर सी जिथे वह रुकिया उत्थे ये रुक गया बंदे भी बंदे का सहारा नहीं तो जंगलों में औखा ही है जागे जा सोवे फिर तो दुख की गल है कोई पता नहीं कि शिकार बन जाए। एक इंसान वेख्या वह इंसान भी ये वाग यात्रू है यात्रा ते चले है मुसाफर है अपने मंजिल वाल तुरे है रात का नेरा हो गया जी शाम होने तो बाद सिख के मन में आता भुख बहुत लगी है की करा पर यह अजे भी ठीक है क्योंकि भोजन छक के आया जिहड़ा दूजा मुसाफर कलपिया पिया वो तो भुख सहारी जाती नहीं तरे बिरख के कीनों तेरा खाग नर नारे तहां बसेरा। ये रुख सी बोहड़ दा बोहड़ दे रुख बड़े विशाल हुंदे जंगल दोनों ने उहदे थले आराम कीता जी अंतां दी ठंड पै रही है सर्दी जी दा समय चल रहा हुण जंगलां दे विच कदे कदे हवा दा बुल्ला ठंड विच चले ते बड़ा औखा जिहा लगदा है रुख थले बैठे आ ढोल आके रुख दी उत्ते चादर लई हुई दोनों ने कहिंदी अचनचेत खड़के दी आवाज आउंदी इस रुख दे उत्ते शायद कोई पंछियां दा जोड़ा रही है ਉਹ ਸੀ ਕਬੂਤਰ ਤੇ ਕਬੂਤਰੀ ਨਰ ਤੇ ਮਾਦਾ ਪਰ ਉਹ ਕਦੇ ਇਸ ਟਾਹਣੀ ਤੇ ਕਦੇ ਉਡਾਰੀ ਮਾਰ ਉਸ ਟਾਹਣੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਖੰਭਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਦੀ ਹੈ ਬੜੀ ਭਿਆਨਕ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਅਚਨਚੇਤ ਉੱਡਣਾ ਸਮਝ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੈ ਕਬੂਤਰ ਉੱਡਦਾ ਬੜੀ ਦੂਰ ਜਾਂਦਾ ਫੇਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਵਿਪਤਾ ਹੀ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਵਿਹਲਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਜੀ ਇਕੱਲਾ ਉਹਦਾ ਮਨ ਖੌਫ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ वेले मन च बड़े ख्याल आउंदे कोई भूत प्रेत ना हो जिन चुड़ेल ना हो कोई चोर उचक्का ना हो कोई जंगली जानवर ना हो क्योंकि फड़ फड़ाहट की आवाज आ रही है मन आपे ख्याल उलझा उलझा के आपे विच फस जाता है। बड़ी देर तक अख लाउण की कोशिश की पर नींद नहीं आ रही क्योंकि कोल पिया साथी भुख दा सताया होया है चार घटी बीती जब रहना पंखन पंखी सो कह बिना। कहते जो तो चार घड़ी रात बतीत हो गई ग्यारह सवा ग्यारह रात के हो पंछी बोलन लग पे कबूतर ते कबूतर हुण पंछियां दी बोली छेती मनुख नूं समझ नहीं आती। चलो अज का विज्ञान कोशिश करता है पंछियों की बोली समझी जा रही है जानवर के जीवा नाल गल्लां कीतियां जा रही वो भी रही वो भी एक दूजे के सुभा तो जाणू हो रहे हैं। कबूतर कबूतरी नूं कुछ आखदा ते कबूतरी अपने पति नूं कुछ कह रही है कहिंदे बोलदे आ समझ ते आउंदी नहीं कदे इधर उडारी मार कदे उधर मार गल्लां की हो रही ने कहिंदे वो गल्लां सी आपसी फिलहाल ते नूं समझ नहीं आ रहा की हो रहा है सब गुरु नानक साहिब नूं दसणगे वो की बोल रहे सी। कबूतर अपनी कबूतरी नू कोई बचने आखदाए आयो अथित हमार अगार
इसको तेनू बने आहार। कबूतर पिछले जन्म विच सी सिख, कबूतरी सिखनी सी, कोई माड़ा कर्म अगे आ गया, पंछियां दी जून मिल गई। कबूतर कहिंदा आपां ग्रिस्तियां मतलब अपना आलण है, अपना घर है, इन्हां दा ते घर ही कोई नहीं बेचारे। इतनी जंगल च बैठे आ, उजाड़ च बैठे आ, इन्हां दा कोई स्रोत नहीं है। अज आए आ, कल आना पता नहीं, नहीं आना। आखन लगे भागवान ने आपां ग्रिस्तियां, ग्रिस्तियां दे घरे रोटी पकदी, ग्रिस्ती कदे भुखा नहीं सौंदा। उदो कोई नहीं समर्था होंदी दूजे नूं छकाउण दी, दूजे नूं खवाउण दी, कल्ले तो कल्ले दी ते गल चल बड़ी औखी है। कबूतर आखन लगे भागवान ने मेरा चित करदा है साडे घर मेहमान आए आ, भुखे प्यासे ना चले जा, फिक्र है। वो कहती पति देव ना साढ़े को हाथ ने, ना सी जबान तो बोल सकते, ते जे बोल भी सकते होंगे, हाथ पैर भी साढ़े होंगे, असी इन्हों की खवा देंगे। एक मनुख की भुख मना मुही है, बंदा तो नहीं नचता, असी चुंझना चोगा चुगना है, तो साडा चोगा ये नहीं चुग सकते। बंदा पंछियों के एक हफ्ते का अनाज एक टाइम पर खा जाता, पंछी की करूं बेचारा। वो कहता नहीं, घरे आए मेहमान जो भुखे चले गए, नरादर होएगा, एक पाप होएगा। तो अजकल दे लोगों को नहीं लगता कोई घरे आवे भावे ना आवे, लोगों पूछना ही नहीं होता। जिंदगी का ऐसा असूल बना लो, डाकिया भी भावे चिट्ठी लेके आया उन्हों भी पूछ लो पानी पियोगे चाह भी, पूछने से कुछ नहीं जाता। एडा तो ढीठ कोई नहीं जरा हुब के आके चाह बना लो नाले परौंठे बना लो, कोई नहीं। पर साडा फर्ज है साडे दर से कोई भी आवे चाह पानी पुछ लेंगे, जे दूरों आया तो फिर पुछना नहीं, फिर छकाउणा ही है। कहिंदे कबूतर ने आख्या भागवान ने भोजन छकाउणा पैणा है, जे ये राही मुसाफर भुखे चले गए साडा जिउणा कादा जिउणा, असीं ते पंछी होके ग्रिस्ती हाँ। घर आए मेहमान नूं भुखा भेजना ए असूल नहीं हुंदा। असके पुरखो लीन उडारी, आनी अग्नि चुंच मजारी। ते पत्नी आखन लगी पति जी भोजन दा हीला बाद विचो करांगे, ठंड च ठर रहे ने, इन्हां दी ठंड दूर की नहीं जाए। कबूतर कहिंदा कोई नहीं, मैं उडारी मारी पिंड विच दूर चले गया। एक पत्ता चुकया औखा सौखा, उदे ते कोला रखिया अग फरोल के। अगे पुराने समयां च ना लोग अग रखते होंदे सी अंगीठियां च हारियां च, क्योंकि अग बुझाउंदे नहीं सी लोग, भी इहनू रखी रखो बाद च जदों मर्जी फूक मारो कोले सट्टो अग बाल लो, क्योंकि बालणी औखी सी, ना माचसां सी ना लाइटर सी, अग तो अग लैणी पैंदी सी। उड्डिया कबूतर दूर गया, एक कोला मग दी चंगियारी, चंगियारी चुकी पत्ते ते रख ली, हरे पत्ते ते उड़ारी मार के लिया के रुख को थले सुट दिंदी। हुण ओ कोला उदों तक ही जग सकता है जद उहनूं बालण मिले, हवा मिले, फूक मिले। कहिंदे फिर दूजी उड़ारी मारी, जंगल विचों सुके डके छोटी छोटी झाड़ियां जिन्नियां कि चुंझ नाल चुक सकदा तीले, ओह कट्ठे करदा ए। गई सिख को तत छन ल्याए, सिख सब कुछ वेख रहा है भी पंछी हेठां उतरदे ने, पता नहीं की करदे आ। कहिंदे कबूतर जाया करे, कबूतरी भी नाल उड़न लग पई, एक तीला चुकिया करन लिया के कोले ते सुट दिया करन, फिर दूजी उड़ारी। कहिंदे 15-20 उड़ारियां भरियां दोनों ने, लिया लिया के सुका बालण छोटा छोटा रखता, आखिरकार कहिंदे अग सुलगनी शुरू हो गई। ਜਿਹੜਾ ਨਾਲ ਭੁੱਖਾ ਬੈਠਾ ਸੀ ਫਟਾਫਟ ਉੱਠਿਆ, ਨੇ ਫੂਕ ਮਾਰੀ ਅੱਗ ਮੱਚ ਗਈ। ਸਿੱਖ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਗਿਆ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਪੰਛੀ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ ਉੱਠ ਕੇ ਬਾਲਣ 'ਤੇ ਚੁੱਕ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਾ ਜੰਗਲ ਹੀ ਹੈ ਸੁੱਕਾ। ਜੰਗਲ ਵਿੱਚੋਂ ਲੱਕੜਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਅੱਗ ਵਾਲੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਗ ਨੂੰ ਸੇਕਿਆ। ਅਸੀਂ ਆਖਿਆ ਰੱਬਾ ਤੂੰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਵਰਤਦਾ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਪੋ ਸਦਨਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਠੰਡ ਲੱਗਦੀ ਅਤੇ ਭੁੱਖ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕੁਦਰਤ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਆਪ ਵਸਦਾ ਏ, ਕੁਦਰਤ ਕਰਕੇ ਵਸਿਆ ਸੋਏ।
परमात्मा कदों किथे किहदे विच प्रगट हो जाए यह नहीं समझिया जा सकता। बसदा सारा कि तुहानू भुख लगी तुसी उहो जिहे थां ते फिरदे हो तुहाडा उत्थे कोई अपना मित्र नहीं देश विदेश विच किते ऐसी यात्रा ते हो कोई पता नहीं कौन भोजन छका दे आखे आ रोटी खा ला तुहाडे लई रब वरगा है तुहाडे को रात नू सौण दा समा नहीं किसे ते ऐसा वक्त आ जाए किते दूर पार गए कोई आखे चलो मेरे घर चलो अज तुहाडा ही घर है रात कटो तुहाडे लई उह रब है जिन्हें तुहाडा दुख दूर कीता ते बंदा फिर लांभे दिंदा है। शायद मनुख किसे लई इन्ना ना कर सके जिन्ना इन्हां दो पंछियां ने कीता। तीले लियांदे आ सुट्टी जांदे आ लियांदे आ सुट्टी जांदे आ किते अग मची दोने मुसाफर बैठे बहुत खुश अग सेकदे आ किते पूरी रात धूणा बाली रखे आ ते जड़ा कोल बैठा कहदा रब्बा अग ते देती जे किते भोजन भी दे दिंदा सतनाम जे भोजन दे दिंदा बंदे दे लांभे कदे थोड़ा पूरे हुंदे आ पहला ते गड्डी ना होवे जे गड्डी मिल जी फिर कहदा वाहिगुरु जी ड्राइवर भी दे दिओ को घट रेट दा वधिया चलाए वो भी मिल जाए फिर इन्नी कि चढ़ाई हो जाए भी उतरन लगे कोई विंडो भी खोल दे थले लाउण लगे चढ़ाउण लगे कोई अगे पिछे फिरे मतलब बंदे की तमा वधदी रहिंदी आ एक चीज मिल गई आ भी मिल जाए आ मिल गया हुण आ मिल जाए कहिंदे मन च आया भी जे अग मिल गई वैसे ते अग मिल गई लोड़ नहीं सी भोजन दी क्योंकि रात सौखी निकल जानी है पर उहने उच्ची आवाज विच आख्या रब्बा काश किते भोजन मिल जाता ना इस अग ते पका के छकदा। सोच लिया कबूतर अपनी पत्नी नूं आखण लग्या भगवान ने आ समा बड़ा माड़ा है जदों कोई घर आया मेहमान भोजन मंगे बिना मंगिया छकाउणा ही गृहस्थ धर्म हुंदा सतनाम। असीं की सुनना चाहुंदे हां कोई घर आ के आके रोटी दे दिओ प्रशादा छका दिओ भाई दुध दा गिलास दे दिओ चाह बना दिओ फिर ते करिया ना करिया किसे बराबर नहीं क्योंकि जे मंग ही लिया गृहस्थी दा फर्ज है आप पुछणा। वो बेचारे टीले सुट रहे सी इधर उधर उहनूं इस गल दा वी गम लगा भी ये मुसाफर ने अपने मूहों मंगिया भी रब्बा भोजन दे दे असी कुछ नहीं कर सके साडे कोल है कुछ नहीं अगन जगाई सिख ने जब ही गिर के परे बिहंगन तब ही। कहिंदे जदों ये गल चली भोजन दी कबूतर अपनी पत्नी नूं आखण लग्या भगवान ने तू आंडियां दी रखवाली कर बच्चे निकल रहे हैं मैनू पता है इस इंसान की भुख बहुत है कुछ नहीं बनना। वो कहती पति जी थोड़े तो पहला मैं अग च छाल मार दिनी हाँ बच्चों का की है जिन्हें जन्म दिता आपे पालूगा भा परमात्मा गल आपस कर रहे क्यों करते क्योंकि पिछले जन्म की सोच ही है वह पिछले जन्म के सिख सी किसी कारण बस कोई माड़ा समा ऐसा आया कोई हादसा वापरिया तो उन्होंने मौत हो गई पर संस्कार नहीं भुले सतनाम। बड़े लोग तुहानू इस जिंदगी च मिल जाणगे जिन्हां दे अंदर पुराने संस्कार चलदे रहिंदे आ उन्हां नूं लगी जांदा मैं आह शहर वेख्या होया मैं इत्थे रहा होया मैं आह वी किते खाधा होया सी मैं इहदे वर्गा लगदा सी पर याद प्रॉपर नहीं। कहिंदे जी उस वेले कबूतर ने अग च अपना आप सुन लिया जिउंदा भांबड़ मचिया मचदे भांबड़ विच डिगिया जिउंदा कबूतर एक बारी फड़फड़ाया जिस पश्चात बिहंग गिर पर्यो उतो भूख जुत भोजन कर्यो। जदों कबूतर डिगया भुनिया गया जान निकल गई तड़फना बंद हो गई कहिंदी ओ इंसान मांसाहारी सी उहने सिख ही मांस नहीं सी खांदा इह वेख रिहा सी त्रिश हो की रिहा मैनू लग्या भी शायद वह पंछी अचन चेत अपने आप डिग पिया भी अपने आप डिग पिया होना कि उत्ते बैठा छात के इन्हें खंभ फड़े खंभ पट्टे सड़े हुए मास भुनिया खाधा कहिंदा अध क रज गया जे किते एक अद्धा होर मिल जाए। कहिंदे आवाज कबूतरी ने सुन ली उन्हें सोचिया जे मेरा पति किसी की भुख लई अपनी कुरबानी दे सकदा है तू जिंदगी ज्यों के पी लैणा सतनाम। घर आया मेहमान भुखा गया तो साडा कहदा जीवन है उन्हें भी बच्चियां दा छड्या वो अग विच अपना आप सुटिया पूर
प्रभ जन्म पंख धर जोई, गोर के सिख सिखनी सोए। लेकिन सार हल्की जी फड़फड़ाई, अग कित्थे चढ़दी है? कहिंदे अद सड़िया शरीर हो गया, भुन्निया गया, उस मनुख ने उहनूं भी चुकिया ते खा लिया। कहिंदा वाह रब्बा, तू जंगलां च भी भुखे नहीं सौण दिंदा, सतनाम इस मनुख नूं। कहिंदा तू कित्थे चलिया? कहिंदा मैं गुरु नानक साहिब दा सिख हाँ, मैं करतारपुर साहिब चलिया। कहिंदा मेरा भी चित करदा मैं दर्शन कर गया। क्यों? क्योंकि वह पंछी पिछले जन्म च सिख सिखनी सन, इस जन्म विच भी उन्होंने सोझी हो गई संस्कारां दी, ते उन्हां दा संग हो गया ना, भावे मास दे रूप च ही होया, भोजन दे रूप च ही होया। तुसी जैसा भोजन छकोगे, जिहो जिहा अन्न है उहो जिहा तुहाडा मन होएगा। मासाहारी भोजन खाण वाला बंदा आखे मैनूं फलाने ते तरस आउंदा, मैनूं उहते दया आ गई, इह हो नहीं सकदा। जिहड़ा पंछियां नूं खा सकदा है, जानवरां नूं खा सकदा है तड़के ला के, वह तरस कर सकदा किसे ते? उन्हूं आ सकती दया? उन्हें कदे सोचा है जिस जीव नूं मैं खाना इहदा भी परिवार होऊ, यह भी मरन वेले तड़फिया होना, चीकिया होना भी मैनूं ना मारो, दर्द इहनूं भी होया होना, ते वह इन्ना ढाई सेर मास खाण वाला आखे जी मैं भला नहीं। सिख ने नूं मत दित्ती, कोल बह के समझाया, कहिंदा मैं ते गुरु पातशाह कोल चलिया, मैनू सतगुरां ने हुक्म लाया सी, मैं हुण वापस जाने। कहिंदे उह सिख सिखणी ने अपना जीवन उस जन्म च भी सफला कीता, जे गुनाह करके गलती करके पंछियों का जन्म मिलया, इस जन्म च भी जीवन सफला कर लिया, सतनाम उन्हें ग्रिस्त धर्म कमा लिया। सकल धर्म है ग्रिस्त प्रधान है। गुरु पातशाह ने ग्रिस्त धर्म नूं सारियां तों वड्डा धर्म आखिया, इहनूं प्रधानता दित्ती है भी तेरे घर जिहड़ा भी आ गया ना उहनूं रब जाणी रब। तैनू परमात्मा ने बरकतां दित्तियां ने, भोजन दित्ते ने, पदार्थ दित्ते ने, कोई भुखा जावे ना। इसो दोष ते खग तन पायो, पर उपकार हित छुटकायो। भावे किसे दोष करके उहनां नूं इह जन्म मिलिया, पर उहनां पर उपकार कीता, ऐडा पर उपकार भी बच्चियां दा मोह छड्ड किसे लई आपा निशावर करता। सतनाम कहिंदे जीवन जीवन रोक। गुरु नानक पातशाह सब जान रहे सी, सतगुरु ते परमेश्वर परमात्मा ने। कहिंदे जो इस घटना का इस सिख नूं भी पता लगा ना, भी ते उह पंछी सी जिन्हां ने अग वाली, सानूं बंदे बन के समझ ना आई, वह इन्हां नूं पंछी बन के समझ आ गई, भी घर आया कोई भुखा ना जावे, मेहमान है साडा। ते असीं बंदे बन के भी सोचते हाँ कि जे आया समय नाल ही मुड़ जे ते चल जांगे, रोटी ना बनानी पै जाए, कितने घरे सब्जी ना बनानी पै जाए, खर्चा ही ना हो जाए। जिहड़ा बंदा इहो जी घटिया सोच रखदा उह सारी जिंदगी सोग च ही रहिंदा है, रोणे पिटण च ही रहिंदा, उह कदे हस नहीं सकदा, कदे खुश नहीं हो सकदा, क्योंकि जिहनूं परोपकार ही नहीं करना हुंदा। कदे साधू नूं नहीं कहा जांदा वी तूं शिकायत कर, कहा जांदा कदे? नहीं। संत दे कोल कुछ नहीं शिकायत, फकीर दे कोल कुछ भी है नहीं किसे नूं देण नूं, देण वास्ते सिर्फ ग्रिस्तियां कोल सन परमात्मा ने दिता, सानू तो सब कुछ छड्डी फिरदे आ। कहिंदे इन्हां दो गृहस्थी पंछियां ने, कबूतर ते कबूतरी ने, आंडियां नूं छड्ड रब दे आसरे आपां समर्पित करता जिउ दे जी। दिन चढ़िया जी, चानणा होया, मुसाफर चल पए, दोहरा श्री प्रभ तिन को गत दई, पोर पई जब आए। इन्हें सवेर हुंदिया तक ते मुक्ति हो गई उन्हां दी, ओ पंछी नहीं कोई रब दे प्यारे सी, ओ कोई रब्बी रूहां सी, कोई जाने अनजाने ऐसा कर्म हो गया। वेखो जरूरी नहीं भी असीं धर्म दे राह ते चलदे ते सानू कोई जून नहीं मिलनी, जिथे साडी सुरत जाऊगी जिथे रहूगी जाना पैना है। हाँ जे जुड़े होवांगे ते कलगी वाले पिता बांह फड़ के बचा लैणगे। आखो सतनाम बने ते होए आ ना किसे ते, जिहड़ा गुरु वाला ही नहीं बनया होया, किवें कह सकदा मेरा बाबा नानक, मेरा गुरु गोबिंद सिंह साहिब, मेरे गुरु ग्रंथ साहिब महाराज, भाई अजे मेरे वाली अवस्था बनी हो नहीं। तेरा मेरा उदन मुक जाना जिदण तू गुरु वाला हो जाएगा, बनते सही गुरु वाला। असी पता कि सिक्खी पालते हैं, असी सोचते हैं वाईफाई वाली सिक्खी मिल जाए साड़ी, भी जे स्पॉट ते आ गए ठीक है,
ਪੜਾਉਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਹਾਲ ਸਾਡਾ ਹੈ, ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆ ਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਰੋ, ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਓ, ਅੱਗੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੋ, ਠੱਗੀਆਂ ਮਾਰੋ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਵੇਂ ਮਿਲ ਗਿਆ ਵਜੋਦ ਹੀ ਸਦੇ। ਤੇ ਧਰਮ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਤੇ ਸਿੱਖ ਹੀ ਕੋਈ, ਆਹ ਸਿੱਖੀ ਨੀ ਪ੍ਰਵਾਨ। ਜੇ ਆਹ ਸਿੱਖੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਦੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁੱਤਰੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕੋ। ਉਹ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਲਗੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਜੀ ਬਾਪੂ ਜੀ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣ ਦੀ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਛਕਾਇਆ, ਜਦ ਤੱਕ ਗੁਰੂ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਣਦੇ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਠੀਕ ਹੈ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਗੇ। ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਜੋ ਬੀਜਦੇ ਸਭ ਧਰਮ ਰਾਏ ਕਹਿ ਜਾਈ, ਬਾਣੀ ਪੜਿਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਬੀਜਦੇ ਹੋ ਇਹ ਧਰਮ ਰਾਜ ਤੱਕ ਹੀ ਪਹੁੰਚਣੇ ਆ, ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਵਾਲੇ ਬਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧਰਮ ਰਾਜ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਸਿੱਧਾ ਸੱਚਖੰਡ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਜਾਮਨ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਲੇਖਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪਾੜ ਦਿੱਤਾ, ਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਪਾੜ ਦਿੱਤਾ। ਧਰਮ ਰਾਜਾ ਕੌਣ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਛਣ ਨਾਲ? ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਹੋ ਨਾ ਤੂੰ ਨਹਿ ਛੁਟੈ ਨਿਕਟ ਨਾ ਜਾਈ ਉਹ ਦੂਤ। ਧਰਮ ਰਾਜ ਕਹਿੰਦਾ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਦੂਤੋ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਦੇ ਨੇੜੇ ਵੀ ਨਾ ਚਲੇ ਜਾਇਓ ਗਲਤੀ ਨਾਲ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਉਂ? ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਖਹਿੜਾ ਛੁੱਟਣਾ ਤੇ ਨਾ ਮੇਰਾ ਸਤਨਾਮ, ਮੈਂ ਉਸ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਪਾਪ ਹੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕੀਤੇ। ਗੁਰੂ ਸਮਰੱਥ ਹੈ, ਜਦ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਵਾਲਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਆ ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਕਬੂਤਰ ਕਬੂਤਰੀ ਨੇ ਚਰਨਾਮ੍ਰਿਤ ਲਿਆ, ਐਵੇਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਿੱਖ ਬਣੀ ਫਿਰਦੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਮੱਥਾ ਟੇਕੇ ਸਿੱਖ ਬਣ ਕੇ, ਨਹੀਂ। ਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾਲ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ ਸੀ ਇਹਨੇ ਚਰਨਾਮ੍ਰਿਤ ਅਜੇ ਲੈਣਾ। ਮਨ ਤੇ ਬੜਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਿਆ, ਮਨਾ ਮੇਰਿਆ ਪੰਛੀਆਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ? ਇਨਸਾਨ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਓ ਕੋਈ ਸੜਕ ਤੇ ਪੰਛੀ ਮਰਦੇ ਤੇ ਚਾਰ ਪੰਛੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਦੀ ਜਾਨ ਬਚਾਉਣਗੇ। ਜੇ ਉਹ ਮਰ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣਗੇ, ਤੇ ਬੰਦਾ ਡਿੱਗ ਜੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣਗੇ, ਵਿਊ ਕਿੰਨੇ ਮਿਲਣਗੇ, ਲਾਈਕ ਕਿੰਨੇ ਮਿਲਣਗੇ, ਮੈਂ ਮਸ਼ਹੂਰ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਜਾ। ਕਿਸੇ ਦੀ ਮੌਤ ਤੇ ਬੰਦਾ ਅੱਜ ਨਾ ਖੁਸ਼ੀ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਦਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਪਛਾਣ ਕਰ ਜੇ, ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਖਤਮ ਹੈ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਪੰਛੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਵਿਖਾਈ ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਦਰ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਗੰਦਾ ਸੀ। ਗਾਹੇ ਵਗਾਹੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕਰਮ ਹੋਇਆ, ਜੀਵਨ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਬਖਸ਼ਿਆ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਸਕਾਰ ਇਹੋ ਸੀ ਅੰਦਰ, ਕਰਮ ਵੈਸੇ ਸੀ। ਸਭ ਬਿਧੇ ਅਚਰਜ ਦੇਖ ਕੇ ਚੱਲਿਓ ਪੰਥ ਤਬ ਤਾਏ, ਸਾਰੇ ਰਾਹ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸਮਝ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ, ਸੁਪਨਾ ਵਰਤਿਆ ਜਾਂ ਸੱਚ ਹੋਇਆ, ਕਿਹਦੀ ਬੜੀ ਚਿੰਤਾ ਚ ਜੀ ਹੈਰਾਨ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਜਿੱਦਣ ਦਾ ਆਇਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਉਹ ਸਿੱਖ ਨੇ ਕਮਾਲ ਕਰਤੀ, ਆਪਣੀ ਧੀ ਵਿੱਚ ਹੀ 250 ਰੁਪਇਆ ਲਿਆ ਕੇ ਅੰਦਰ ਦਿੱਤਾ, ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਸਾਧੂ ਵਾਲਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਲਾਲਜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਲੈ ਗਿਆ ਦੇ ਗਿਆ ਕੋਈ ਰੌਣਾ ਨਹੀਂ। ਤੀਜਾ ਆਹ ਵੇਖ ਲਿਆ ਵੀ ਪੰਛੀਆਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੀ ਭੁੱਖ ਮਿਟਾਈ ਹੈ। ਪਹੁੰਚਿਓ ਪੁਰ ਕਰਤਾਰ ਮਜਾਰੇ ਸਰਵ ਦਰਬ ਧਰ ਗੁਰੂ ਅਗਾਰੇ, ਚੱਲਦਾ ਚੱਲਦਾ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚਿਆ ਜੀ, ਮਾਇਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਰੱਖੀ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ, ਚੁੱਪ ਚੁੱਪ ਬੈਠਾ, ਬੜਾ ਉਦਾਸ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਘਟਨਾ ਦਾ ਮਨ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਅਸਰ ਹੋਇਆ। ਦੋ ਪੰਛੀਆਂ ਦਾ ਮਰ ਜਾਣਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਗਮ ਹੈ ਪਿਆਰਿਓ। ਜਿੱਦਣ ਕੀੜੀ ਦੇ ਮਰਿਆ ਅਫਸੋਸ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਸਮਝੋ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਜਾਗ ਪਈ ਆ। ਸਤਨਾਮ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਅਜੇ ਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸਾਨੂੰ। ਜਦ ਕਹਿੰਦੇ ਦੋ ਪੰਛੀ ਆਪਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਗਏ, ਅਫਸੋਸ ਤੇ ਹੋਇਆ ਨਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਸਾਡੇ ਲਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਾਤੀ, ਨਾਲ ਦਾ ਸਾਥੀ ਉਹ ਰੱਜ ਗਿਆ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਵੇਖਣਾ ਵੀ ਤੇਰੀ ਭੁੱਖ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਘਰ ਵੀ ਉਜਾੜਿਆ। ਸਤਨਾਮ ਅੱਜ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਢਿੱਡ ਭਰਨ ਲਈ, ਆਪਣਾ ਢਿੱਡ ਭਰਨ ਲਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਉਜਾੜਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਕਿੰਨਿਆਂ ਦੇ ਚੁੱਲ੍ਹਿਆਂ ਦੀ ਅੱਗ ਬੁਝਾਉਂਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਲੇਖਾ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ? ਧਰਮ ਰਾਜ ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ ਚ। ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਖੜਨਾ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਸਪੋਟਰ ਨੇ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਰਿਪੋਰਟਰ ਨੇ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਸਾਥੀ ਨੇ, ਨਾ ਅਪੀਲ, ਨਾ ਦਲੀਲ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ, ਇਕੱਲੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਣਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਬੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਨਰਕ ਸਵਰਗ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਪਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਰਕ ਤੇਰੇ ਲਈ ਇੱਥੇ ਵੀ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਹੈ।
गुरबाणी ने नरक ते स्वर्ग की गल थां थां कीती है। क्या नरक क्या स्वर्ग विचारा संतन दोना ते, भी संतान ने साधुआ ने दोनों रिजैक्ट करते, मतलब जे है के तां कीते ना, जे होवे ही ना गल क्यों करनी है। गुरबाणी ने ते भरमा चो कढ़िया है, पाया थोड़ी है, पर स्पष्ट आखिया सिखा यह सब कुछ तेरे वास्ते है जे तू बंदगी नहीं करता, चंगे कर्म नहीं करता। कहते मर जगे माया रखी उन्हें अपने पंजाब ही पता टेकते, पर दुखी ज्यादा है। चुप चपीता बैठाए हाथ जोर के बंधन कीनी, लेन पदेश जस मत पीनी। नानक साहब मर्द ने दे बल वेखे ना बड़ी देर जान बुझ हाथ जोड़ के कहता पातशाह मैं उपदेश लेना है। सतगुरु कहते भाई तू पहला भी आया सी, कहता हाँ जी मर्द मैं उपदेश लेने आया, तुसी मैनू भेजता भी जा सिख को माया लाया आ पई माया पातशाह। कहता जी मैं आप जी का कार्ज रास किया पातशाह मेरा कर दे, तुसी क्या सी माया लाया ही सिख को जाके भी 150 लैके फिर रोटी खानी है, और सिख दे घर गरीबी बहुत सी। सतगुरु जी कार्य सफल होया बोले प्रभु निश्चय तबे होए, प्रथम आए के बुझियो जोए। नानक साहिब महाराज कहिंदे जो पहला आके पुछिया सी अजे निश्चय होया ही नहीं। कहिंदा जी मैनू ते पता भी नहीं लग्या। सतनाम गुरु पातशाह कहिंदे तैनू कख भी नहीं पता, कहिंदा समझ नहीं आई अजे पता नहीं लगा पातशाह, मैनू निश्चा करा दे, मैनू समझा दे, मेरी मत थोड़ी मैं राम दसाए, मेरी मत थोड़ी मेरी अकल घट है, मैनू इन्नी समझ नहीं है पातशाह, कृपा करे उपदेश दे। कहे सिख मैं कछु न जानो, समझावो अब करो बखानो। धर्मनवाद मैं कुछ भी नहीं जानता, तुसी समझा सकते हो सर्व कला समर्थ हो। गुरु पातशाह कहते बह जा फिर आ जा, क्योंकि इन्हें कहा महाराज मैनू उपदेश दे दे, भरम च पिया होया सी भी मैं सिख बना गृहस्थी बना साधु बना की बना कि पासे जाना। बड़े लोग तुहानू अज भी मिलणगे सिख बन के भी लोग भंबल भूसे जी फिरदे आ, रोज वेखदा बड़े मिलते हैं रोज, बड़े बड़े गात्रे पाए आ, सोहनिया दस्तारा बनिया ने, कोल बह जो इन्नी नैगेटिविटी इन्ने परेशान, जी करता यार इन्हां कोल उठ के चले जाइए, सिर्फ दिखावा को अंदरों ते हालत धोबी के कुत्ते वाली होई हुई है, ना इधर जोगे ना उधर जोगे। हाल की है भाई साहब फलानी थां ते कथा सुनी उन्होंने इदा किया, आ फलाने ने इदा किया, फिर मैं अगो की कहना, मैं कबर सुनिया ही ना जाब, अगला तो अपने कपड़े झाड़ तुर गया तो तुम भंबल भूसे च बह गए। अज होया ये पिया सारे नाल, असी फलाणिया नूं सुनदे हो ये सुना दे जी, तुसी आ सुना ता उन्हें वह सुना दे। मैं एक पासे सुनियो जो गुरु की मत कसवटी के मुताबक होवे, हर बंदे की अपनी सोच अपने विचार होणगे। कई बार ना बंदा धर्म के नाते अपन गल्लां चेप जांदा भी साडे बाबे आए कहिंदे सी, साडे वाले ओह कहिंदे सी, साडे वाला आ कहिंदा सी, साडा ग्यानी आ ओह आखदा सी। नहीं प्यारिओ गुरु तो वड्डा कोई नहीं, उपदेश गुरु का है बंदियां का नहीं। जिन्हें कमाया मुबारक सारे पूजण योग सत्कार योग ने, पर सब तो वड्डी गल गुरमत की है। जे इतिहास में कुछ गल्लां गलत होणगियां ना वो कदे नहीं प्रचारियां जाणगियां, क्यों? क्योंकि उही सुनाया जावे जो गुरु के आशे के मुताबक है, गुरु की मत के मुताबक है, जो गुरबाणी कहती है वो तो बाद नहीं होना चाहिए। अज आ हालत सब की बनी हो रही है, इसलिए छोड़ो लोगों दी गल्ला कौन की कहिंदा, ये वेखो गुरु की कहिंदे ने। भावे मैं भी क्यों ना वहां विच सुनाउण वाला, मेरी भी गल कोई नहीं चंगी लगती ना मनो, क्योंकि जिहड़ी गल गुरु की चंगी वह मनो ना, बंदियां दी थोड़ा मननी है। बंदा भुलण हार है औगण हार है, हर बंदे का अपना लहजा अपना तरीका है। स्ट्रैस चली जाना धर्म से सुखी बनाता है, धर्म से चिंता रहत करता है। जे धर्मी हो के धर्म के चक्कर की दुखी हो गए करा भी नहीं। अज लोगों लिए बाणी पढ़ना मुसीबत बनिया पाया जी, नाम जपना मुसीबत बनी लोगों लिए, सेवा चल यार कर ही आने वेले हाँ घर, मतलब एक लांबा जाइए मेहना जाइए भी यार औखे सौखे कर आने
चार घड़ी है, जागण का चार नहीं, नाम जपण का चार नहीं, विरलियां रूहां जिन्हां अंदर यह चार है। माघ मजन संग साधुआ धूड़ी कर इशनान, हर का नाम ध्याए सुन सबना नो। अंदर चा जिन्हां दे अंदर प्रगट होया वो इशनान नाम ते दान करदे। गुरु नानक साहब महाराज नूं आखण लग्या, साहिब जी मैनू इस गल की रद्दा समझ नहीं आई। आप जी कहना की चाहते, क्योंकि मैं जो वेख्या हो सकता है उस मैं कुछ समझिया ना होगा जो तुसी समझाना चाहते हो। हमेशा गुरु वड्डा हुंदा है, गुरु ने साडे भले लई दसना तेनूं की चंगा की माड़ा। बच्चे सियाने होए कि मापे, पांच साल के बच्चे की किहड़ी सियाणप है जी, उन्हूं तो सरकार भी नहीं मनती। कहिंदे जदों तक 18 का नहीं हुंदा ते गड्डी चलाई ते अंदर जाएगा मां बाप दे, पता है चाहे किन्ना भी एक्सपर्ट होवे उहनूं सियाणा नहीं मन्निया जांदा जदों तक वोट का अधिकार ना होवे, 18 का ना होवे। भाव गुरु समर्थ है, गुरु वड्डा है, सिख कदे वड्डा नहीं। सिख आप मैं सोचता भी मैनू शायद आ चीज सूट कर दी है, मेरा भला कर दी, हो सकता मेरा नुकसान होता हो, पर गुरु जानते हैं सिखा तेरे लिए की जग है, की तेरे लिए बुरा है। दोहरा श्री प्रभ बोले सिख ते जैसे देखो जाए। सतगुरु कहते जेडे सिख दे घर गया सी की वेख्या सी, अख भर गई। कहिंदा पातशाह सिख दे घर रोटी नहीं सी पकदी। जब मैं जाके हुक्म सुनाया कि गुरु नानक साहब कहिंदे आ 150 रुपया सिख दे हाथ ते रख तां रोटी खाएगा, पातशाह उहने मत्थे वट नहीं पाया, वह रोया नहीं, उलांभा नहीं दिता। एक नौजवान धी अपने घर सी, 250 रुपए विच वेच के आ गया। सतनाम उत्थों दा शाहूकार कहिंदा सी 500 लै ला, कहिंदा नहीं ती वेचनी नहीं, फिर तो मुनाफा हो गया ना, मैनू जिन्ने चाहिए उन्हें। बादशाह 200 आप जी के नाम से देता, तो 50 प्रशादा इश्का मैनू भेटा करते। पर मर्ज गरीब बहुत सी, गरीबी अंतां की रोटी नहीं सी पकती, पर चेहरिया के हासे वैसे किसी बादशाह भी नहीं सी। शिकल नहीं सी चेहरे ते, सरूर सी, रंग सी चेहरे ते, वो हसदे हसदे सन। गुर को सर बस जान के सुता बीच तन ल्याए। सतगुरु कहते धी क्यों वेची, तू दस, क्योंकि प्रशादा छक के आया, रह के आया। कहता महाराज सिख कहता सी ये परिवार गुरु की दात है, परिवार विच धी भी आ गई, सरवंश भी आ गया, जे गुरु नूं अज लोड़ पै गई तो मैं सरवंश का एक हिस्सा वेचता, तो मैं अपने कोलों कुछ नहीं किया, गुरु की दात सी गुरु नूं भेटा कर दी। आखो सतनाम 250 च वेचती माया गुरु कर गए। सतगुरु कहते की जाणिया, कहना महाराज मैं आश्चर्य होया पिया, मेरी तो समझ तो बाहर है, मैं तो हैरान हाँ भी एक गरीबड़ा जहा सिख ऐडा जिगरा किवें रखदा है। सिख हुण जे मन ललचावे तिस सम बनो परम गत पावे। सतगुरु कहिंदे ओ सिख जीवन मुकदा परिवार समेत। गुरु नानक साहब कहिंदे उहनू इत्थे ते उत्थे भी थां है। गुरु साहब कहिंदे जे सिख बनना ते उहो जा बणी। आखो सतनाम जे गुरु वाला हो गया घाटे वाधे छड़ दी फिर, असीं ते महाराज कोल बैठे भी घाटे वाधे करदे रहिंदे आ वी यार जे गुरु घर गया नौकरी दे इन्ने समय चो इन्ना समा बर्बाद हो जूगा, इन्ने पैसे कट जाणगे, अज पाठ ते नहीं जाते, अज सेवा ते नहीं जाते। बंदा ना हमेशा रब नाल भी वाधे घाटे करदा रहिंदा नहीं करने। गुरु लई ते समा कीमती समा, अज असीं कहिंदे आ ना साडे कोल गुरुद्वारे जाण दा समा नहीं, सिमरन दा समा नहीं, तूं कौन होना समा कड़ना। समा तो उही कीमती है जिहड़ा गुरु की याद विच निकलता है, समा तो उहो ही सफला है जो सतगुरु की गोद विच पार होवे। बाकी समा कदे उते धंदियां की कदे सुत्तियां लंघ जाणा, विशे विकार भोगदियां लंघ जाणा, ठगियां ठोरियां च लंघ जाणा, वो कदा समा है। असली समा तो यही है ना जिहड़ा विच गुरु की याद विच बीतीत होता है। उमर उहा विच लेखे दे जो याद साई दी गुजरे। भाई नंद लाल कहते मेरी तो उम्र ही वह है, असल जिंदगी साड़ी वह है जी सतसंग कट्टी जा रही है,
ਅੱਗੋ ਪਿੱਛੋਂ ਦੀ ਉਮਰ ਹੀ ਕੱਟਦੇ ਆ ਕੋ ਸਤਨਾਮ ਉਹਦੇ ਚੱਲ ਹੀ ਰਿਹਾ 30 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਲੜੇ ਜਾਂ ਉਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਨੱਚਦੇ ਫਿਰਦੇ ਰਹੇ 20-25 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹਦੇ ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੜਦੇ ਮਰਦੇ ਰਹੇ ਅੱਜ ਕੋਈ ਖੜਾ ਨਾਲ ਕੋਈ ਅਹਿਸਾਨ ਰੱਖਦਾ ਸਿਰ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ ਇੱਕ ਵਹਿਮ ਚ ਭਰਮ ਚ ਪਿਆ ਬੰਦਾ ਉਲਝਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਸਿੱਖ ਬਣਨਾ ਤੇ ਐਸਾ ਬਣੀ ਆਪਾ ਸਮਰਪਿਤ ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਰ ਗੁਰੂ ਕਦੇ ਵੀ ਆਖੇ ਜਾ ਸਿੱਖਾ ਤੇਰੀ ਜਾਨ ਚਾਹੀਦੀ ਸਿੱਖਾ ਤੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਸਿੱਖੀ ਤੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਹੀ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਨਾ ਵੀ ਆ ਸੀਸ ਅੱਜ ਭੇਟ ਕਰਨ ਆਇਆ ਜੇ ਗੁਰੂ ਤੇ ਪੰਥ ਨੂੰ ਲੋੜ ਪੈ ਗਈ ਤੇ ਸੀਸ ਦੇਗਾ ਉਦੋਂ ਬੜੇ ਹੁੱਬ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਪਤਾ ਕੀ ਪੁੱਛਦੇ ਫਿਰਨਗੇ ਉਹੀ ਲੋਕ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆ ਮੀਟ ਖਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਜੇ ਸਵਾਦ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਖਾ ਲਿਆ ਕਰ ਸਾਥੋਂ ਕੀ ਲਿਖਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਲੇਖਾ ਤੂੰ ਦੇਣਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਦਲਾ ਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਐਗ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਤੇ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਹੁੰਦਾ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁੰਦਾ ਹੋਣਾ ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਲੱਗਦੇ ਹੋਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਇਆ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਲਿਖਾ ਕੇ ਲੈਣਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਜੇ ਧਰਮਰਾਜ ਪੁੱਛੂ ਨਾ ਲੈ ਦਾਂਗੇ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਆ ਸਿੱਖੀ ਆ ਸਾਡੀ ਕੱਚੇ ਪੱਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਰਦੇ ਪਿਆਰਿਓ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹੀਏ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਬਚਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹੀਏ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਜੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਹੀਂ ਛਕਿਆ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤੇ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾ ਉਸ ਪਾਸੇ ਜਾਣ ਦੀ ਮਹਾਰਾਜ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਨੂੰ ਰਹਿਤ ਚ ਪੂਰੇ ਕਰ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਰਹਿਤ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈਏ ਜਿਹਨੇ ਸੀਸ ਭੇਟਾ ਕਰਤਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਵਾਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਦੁਨੀਆ ਸੀਸ ਭੇਟਾ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਰਸ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਸਕਦੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕੀ ਕਰੂਗਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਤੇ ਬਣਨਾ ਸਿੱਖ ਤੇਰੇ ਤੇ ਦੁੱਖ ਵੀ ਆਉਣਗੇ ਭੁੱਖ ਵੀ ਆਊਗੀ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਸਿੱਖ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਸਿੱਖ ਬਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦੀਆਂ ਭੀੜਾਂ ਬੜੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਪਰਥਾਂ ਬੜੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਬੜੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਸੀ ਜਿੱਦਣ ਦਾ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਬਣਿਆ ਬਿਪਤਾ 'ਚ ਹੀ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਬਿਪਤਾ 'ਚ ਪਿਆ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਤੇਰੀ ਉਹ ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਂ ਦੀ ਬਿਪਤਾ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕਰਕੇ ਕੱਢੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਆਪੋ ਸਤਨਾਮ ਸਿੱਖਾ ਤੂੰ ਕਦੇ ਫਿਰ ਦੁਖੀ ਨਾ ਤੇਰੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਹਾਦਸੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਰੋਗ ਹਲਕੇ ਹੋ ਕੇ ਕੱਢ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਤੇ ਬਣਨਾ ਸਿੱਖ ਫਿਰ ਐਸਾ ਬਣ ਜਾ ਜੇ ਤੂੰ ਚਾਹਤ ਕਰਨ ਫਕੀਰੀ ਔਰ ਦੇਤ ਜੋ ਹਰਖ ਦਿਲ ਗੀਰੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਬਣਨਾ ਸਾਧੂ ਸੰਤ ਫਿਰ ਜੋ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਰਸਤੇ ਚ ਹੋਇਆ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਤੇ ਸਾਰਾ ਹੀ ਪਤਾ ਜਿਵੇਂ ਸਾਧੂ ਦੇ ਗੜ ਦੁਸ਼ਾਲਾ ਪਾ ਕੇ ਇੱਕ ਰਾਜਾ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਉਸ ਸਾਧੂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਵਡਿਆਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇੱਕ ਮੁਸਾਫਰੇ ਆਇਆ ਭੋਜਨ ਛਕ ਗਿਆ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਰਾ ਦੁਸ਼ਾਲਾ ਲੈ ਗਿਆ ਸਾਧੂ ਨੇ ਨਿੰਦਿਆ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਨਾ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾ ਗਮ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਸੰਤ ਸਾਧੂ ਬਣਨਾ ਪਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣ ਜਾ ਕੋਈ ਕੱਪੜੇ ਪਾੜ ਜੇ ਤੇ ਕੋਈ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਦੇ ਤੇਰੀ ਸੋਚ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਤਨਾਮ ਪਰ ਫਿਰ ਸਾਧੂ ਦਾ ਕੀ ਨਖਰਾ ਹੁੰਦਾ ਸੰਤ ਦਾ ਕੀ ਨਖਰਾ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਜਾਓ ਤਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹੱਥ ਜੋੜੇ ਕੋਈ ਸਿਫਤ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਵੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੈਠੇ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਅਵਸਥਾ ਹੈ ਸੋ ਸਮਾਂ ਸਮਾਪਤ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਨਾ ਵੀ ਕੀ ਕਰਨਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪਰ ਸਿੱਖ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਭਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਜੋ ਜੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਜੋ ਜੋ ਉਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਐਸਾ ਜਿਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨਗੇ ਆਨੰਦ ਮਾਣਾਂਗੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।